आपने बहुत सारे वीडियो देखे होंगे कि देसी मुर्गी पालन करके कैसे करोड़पति बना जाता है। तो इस बात में कितनी सच्चाई है ये देखने के लिए हम जा रहे हैं आज। तो इनकी हेचरी है, यहाँ अंडे लाके अंडों से चूजे निकाले जाते हैं दोस्तों। चूजे ये नए बच्चे हैं जो अंडों से निकल के तैयार होके आते हैं। ये बाहर का नज़ारा है दोस्तों। और मुर्गियाँ हम लोग को देख के बहुत ही ज़्यादा डर रही हैं। वैक्सीन बस शुरू में किए थे, इसके बाद हम लोग काढ़ा बना के पिलाते हैं। काढ़ा बना के पिलाते हैं। काढ़े में क्या क्या मिलाते हैं? काढ़े में रहता है